हेलो माय डियर स्टूडेंट्स। आपके अपने चैनल बीके सर ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। बीपीएससी इंटर लेवल टाइपिंग टेस्ट न्यू अपडेट। बिहार इंटर लेवल में कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट हुआ अनिवार्य। बीएसएससी ने जारी किया नोटिस। बिहार इंटर लेवल में वैकेंसी में कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होना अनिवार्य है। बिहार इंटर स्तरीय परीक्षा 2023 के तहत राज्य कर्मचारी के पद पर भर्ती हेतु भर्ती की तैयारी कर रहे। अब तो आपको न्यू अपडेट के अनुसार कंप्यूटर टाइपिंग की परीक्षा के पास करनी होगी, जिसे अनिवार्य करने में बिहार कर्मचारी आयोग द्वारा बीएससी इंटर लेवल टाइपिंग टेस्ट न्यू अपडेट जारी किया है। इसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से दे रहे हैं। इसके साथ ही आपको बता देना चाहिए, मंत्रिमंडल सचिवालय द्वारा आयोजित से परीक्षा के राजस्व कर्मचारी के पद भर्ती प्राप्त अनिवार्य कर दिया गया, जिसकी पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से दे रहे हैं। बिहार राजस्व कर्मचारी भर्ती नया नियमावली जारी हो गया। बहुत बड़ा बदलाव, टाइपिंग टेस्ट लागू। तो देखिए, बिहार इंटर स्तरीय 2023 बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा न्यू अपडेट जारी किया गया। हम आपको पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं कि न्यू अपडेट को जारी किया, जिसके तहत पहले कुछ पदों के भर्ती कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट अनिवार्य नहीं था, लेकिन इसके बाद संशोधन करते हुए आयोग ने न्यू अपडेट किया है, जिसकी पूरी विस्तृत जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से ध्यानपूर्वक देखें। तो ताज़ा मिली जानकारी हम आपको बताना चाहते हैं। बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा इंटर स्तरीय भर्ती 2023 के तहत राजस्व कर्मचारी के पदों पर भर्ती हेतु कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट को अनिवार्य कर दिया गया है। अब हमारे पास भी युवा और आवेदक जो भी हैं, बिहार इंटर स्तरीय परीक्षा राजस्व के कर्मचारी के पद पर भर्ती हेतु आवेदन करें, उन्हें अनिवार्य तौर पर कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट पास करना होगा। देखिए, नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं आप लोग। नया मिले बिहार राजस्व कर्मचारी, इसका विस्तार पूरी जानकारी देखिए। ऐसे सरकारी सेवक जिनकी सेवा काल में मृत्यु हो गई, तो नया नियम में सारा कुछ दिया हुआ है, देखिए। यह नियमावली 2023 कही जा सकती है, जबकि 2011 में समय प्रश्न संशोधन तो निम्नलिखित नियमावली बताते थे। तो देखिए, ये सब सारा कुछ नियम आ गया है। तो यहाँ आपको हम बताना चाहते हैं, बिहार कर्मचारी आयोग द्वारा राजस्व कर्मचारी नए संशोधन के अनुसार अब भी परीक्षार्थी को परीक्षा को पास करना होगा, जो कि इस प्रकार है। मंत्रिमंडल सचिवालय हिंदी टीम पदों परीक्षा को पास करना होगा। कंप्यूटर सक्षमता जांच परीक्षा को पास करना होगा इत्यादि। बाद में उपरोक्त परीक्षा को पास करने के बाद सभी आसानी से राजस्व कर्मचारी पद भर्ती प्राप्त करेंगे। तो देखिए, ये थी आपको जो कि मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया। उम्मीद करें आप सभी लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर करेंगे। मिलते हैं।